चलो फाइनली पकड़ ही लिया। और भाई क्या चल रहा है? अबे आलू के छिलके, तूने पूरी मछली भगा दी। अरे ये तो अंडा दे गया। मुझे मेरी मछली चाहिए। अरे तू क्यों टेंशन ले रहा है? मैं हूं ना, अभी पकड़ के देता हूँ। नो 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 नो। देखा, मैंने सारी मछली पकड़ ली। अरे वो देख, एक उधर ही पड़ा है। किधर है? मुझे तो नहीं दिख रहा। रुक जा, मैं दिखाता हूँ। अरे बाप रे, ये क्या कर दिया मैंने? आज तो ये मुझे पक्का नहीं छोड़ेगा।